धूप में मेहनती गाय अपने केले के पौधों को पानी देती, देखभाल करती थी। धीरे धीरे पेड़ बड़े हो गए। तभी एक काला भूरा ताकतवर भालू खेत में घुस आया और केले तोड़कर बर्बाद करने लगा। गुस्से में गाय उससे भिड़ी, पर भालू ने उसे पटक दिया। उठते ही गाय ने पुलिस को फोन किया। पुलिस तुरंत पहुंची, पूरी बात सुनी और भालू को हथकड़ी पहनाकर जीप में ले गई। गाय ने चैन की सांस ली। अगर आपने अभी तक इस मेहनती गाय के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर